सोनू जी, आपके लिए एक शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। इस धड़कते दिल की सज़ा हो तुम, सोनू जी, इस धड़कते दिल की सज़ा हो तुम, मेरी बेताबी का राज हो तुम, मेरी बेताबी का राज हो तुम। कैसे करेगी दवा असर हकीमों की, कि कैसे करेगी दवा असर हकीमों की, जब सभी बीमारियों का इलाज हो तुम, जब सभी बीमारियों का इलाज हो तुम। लव यू मेरी जान।